السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. وقال جل وعلا كلوا واشربوا ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم النكاح من سنتي. معزز سامعین کرام، اللہ رب العالمین کا شکر اس کا احسان ہے کہ اللہ رب العالمین نے ہمیں اور آپ کو پھر سے دینی مجلسوں سے استفادہ کرنے کی توفیق عطا کی، ورنہ صورتحال یہ تھی کہ آدھے مہینے تک ہم مسجدوں سے محروم تھے، دینی مجلسوں سے دور تھے. یہ اللہ رب العالمین کی بہت بڑی نعمت ہے کہ ہم اور آپ قرآن و حدیث کی باتیں سن رہے ہیں، سنا رہے ہیں، ایسی مجلسوں میں شرکت کر رہے ہیں. یہ سعادت کی بات ہے، یہ خوش نصیبی کی بات ہے، یہ ہر ایک کو حاصل نہیں ہوتی ہے. آج کے وقت جو عنوان منتخب کیا گیا ہے وہ ہے شادی بیاہ کی رسمیں. یعنی آج کے ماحول میں، ہمارے علاقے میں، ہمارے سماج میں شادی کو لوگوں نے اتنا مشکل بنا دیا ہے کہ جس کے گھر میں جوان بیٹی ہو ماں باپ کی نیند حرام ہو جاتی ہے. لڑکیوں کی شادی مشکل ہو رہی، وقت پر شادی نہیں ہو پا رہی، شادی کی رسومات روایات اس قدر زیادہ ہو چکی ہے کہ شادی کرنا ایک بہت مشکل کام ہو گیا ہے اور وقت سے وہ حصہ چھوٹ جاتا ہے اور ایک وقت کی اور مدت کے بعد یہ عبادت والی چیز یاد رہی ہے. شادی جہاں ایک ہماری انسانی ضرورت ہے وہی پر یہ شادی ایک عبادت بھی ہے، نیکی کا کام ہے، اور یہ کام وقت پہ نہیں ہو پا رہا ہے. آخر وجہ کیا ہے؟ ہمارے اور آپ کے گاؤں میں، گھروں میں بلا ضرورت اس چیز کو گردن میں ڈال دیا گیا ہے. وہ مشکل، وہ مشکلات اور وہ مسائل جو ہمارے سماج میں بالکل گھر گئے ہیں اس کا چھوڑنا ہمارے لیے بہت مشکل بنتا چلا جا رہا ہے. آئیے آج دیکھتے ہیں کہ شادی کی رسمیں کیا ہیں. شادی کی بہت ساری رسمیں حالات کے اعتبار سے، علاقے کے اعتبار سے، جگہ کے اعتبار سے بدلتے رہتے ہیں، کہیں کم، کہیں زیادہ، کہیں بہت زیادہ. شادی کی رسومات میں سے، خرافات میں سے ایک رسم یہ ہے بارات کا تصور. خاص طور سے یوپی بہار کے اندر جب لڑکی کی شادی ہوتی ہے 300, 400, 200 بارات میں جاتے ہیں. یہ ظلم ہے، یہ لڑکی پر یہ ظلم ہے، لڑکی والوں پر یہ ظلم ہے. ایسا کھانا جائز نہیں ہے. ہم مسلمان ہیں، ہم اللہ اور اس کے رسول پر ایمان رکھتے ہیں، تو ہمارا کھانا بھی حلال ہونا چاہیے. ہم وہی کھائیں جو اللہ اور اس کے رسول نے حکم دیا ہے. یہ بارات کی رسم بہت ہی خطرناک، اور اس کھانے کے اندر مختلف پکوان، اور پھر مرغیوں کی طرح لوگ کھاتے ہیں، ٹھٹھائی رہتی، جراج، آدھا کھائیں گے، آدھا گرائیں گے، آدھا خراب کر کے پلیٹ میں چھوڑ کے چلے جائیں گے. نواب گیری ہے، دادا گیری ہے. دانا اور کھانا یہ اللہ تعالیٰ کی نعمت ہے، اس کی حفاظت ہونی چاہیے. یہ بارات، یہ ہندوانہ رسم ہے. شادی بیاہ میں ہونا کیا چاہیے؟ لڑکی، دلہا اور کچھ اس کے قریبی لوگ، دو چار پانچ لوگ جو بھی چلے جائے، نکاح کر کے لڑکی کو رخصتی کر کے لے کے چلے جائے، مہر دیے جائے، قاضی نکاح پڑھائے، امام نکاح پڑھائے، دلہا مہر ادا کرے، رخصتی ہو. کھانا یہ ضروری نہیں ہے،
ज़ियाफ़त के दौर पर अगर चार मेहमान, चार लोगों का, पांच लोग अगर इंतजाम हो जाए, अच्छी बात है, ज़ियाफ़त की बात है। लेकिन ये क्या कि एक बेटी की शादी है, एक बहन की शादी है, उसकी शादी में 400 लोग आए, 200 लोग आए, 300 लोग आए, 100 लोग आए, ये इस्लामी मिजाज नहीं है। मदीना मुनव्वरा के अंदर शादियां ऐसी हो जाया करती थी, सहाबा इकराम ऐसी शादी कर लिया करते थे, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी मालूम नहीं होता था कि किसकी शादी होगी। मदीना मुनव्वरा जो हम आज सुन रहे हैं, मस्जिद नबवी को जो हम देख रहे हैं, नबी के जमाने का पूरा मदीना वैसे ही था। यानी मदीना का जो पूरा समाज था, जो आबादी थी, जो गांव था, जो शहर था, उतना ही है जितना आज मस्जिद नबवी का हिस्सा और रकबा है। इतने छोटे समाज में कुछ सहाबा इकराम शादी कर लेते थे, किसी को पता भी नहीं चलता था, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खबर भी नहीं लगती किसकी शादी हो गई। हज़रत जाबिर की शादी हो गई, नबी को इल्म नहीं था। अब्दुल रहमान बिन औफ की शादी हो गई, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खबर नहीं थी। तो ये बारात जो हमारे समाज में, शहरों में, देहातों में, तकरीबन हर जगहों पर ये रस्म पाई जाती है, ये जायज नहीं है। जो लोग बारात में जाते हैं बड़ी शान से खा के तोड़ करके आते हैं, खा कर आते हैं, पेट भर करके आते हैं, निकाल लेते आते हैं, जायज नहीं है खाना। इसका रद्द क्या है, उसका हल क्या है? जो हमको कोई बारात के लिए मुंतखब करे, दावत दे, दावत इनकार कर देना चाहिए, नहीं जाना चाहिए। हर आदमी ये ठान ले कि हम बारात में नहीं जाएंगे, अपने बेटे की शादी में बारात नहीं ले जाएंगे, रस्म खत्म हो गई। किसी की बारात में हम नहीं जाएंगे, रस्म खत्म हो गई। हम तो छोड़ना ही नहीं चाहते, बस हमको खाने की आदत पड़ी हुई है तो हम छोड़ेंगे कैसे? खाना वही जायज है जो हलाल है, और जो हलाल तरीके से आया, जुल्म के रास्ते से जो आया वो खाना हलाल नहीं है। तो हमारी और आपकी जिम्मेदारी बनती है कि शादी को आसान बनाए। तो पहली रस्म जो सबसे खतरनाक है वो है बारात का तसव्वुर। इससे बारात हासिल करना चाहिए, इससे इज्तनाब करना चाहिए। दूसरी रस्म है जहेज का। इतना जोड़ा होना चाहिए, इतना सोना होना चाहिए, ये सोफा सेट, ये फ्रिज, ये मशीन, ये होला और भला, जब तक सामान नहीं होगा तब तक हमारे घर से बहन बेटी की शादी नहीं होती, और लोग करते भी नहीं, एक मजबूरी भी है। लेकिन लड़के की जो शादी का मसला, जो डिमांड करते हैं, जहेज का मुतालबा करते हैं, ये लेना और देना दोनों नाजायज, ये लेना भी नाजायज और देना भी नाजायज। हमें अपनी बेटी का देने का बड़ा शौक है, अल्लाह उसके रसूल ने जो फैसला सुनाया है, यूसीकुम अल्लाह फी औलादिकुम लिद्दकरी मिस्लु हज़्रिल उन्सैयैन, विरासत में उनको हक दे। एक आदमी अपनी बेटी को विरासत में जो हिस्सा इस्लाम ने मुतय्यन किया है वो हिस्सा दे दे, ये बहुत बड़ी बात है। लेकिन विरासत में हिस्सा नहीं देंगे, प्रॉपर्टी में, अब्बू की प्रॉपर्टी में बहनों का कोई हिस्सा नहीं मिलता है। भाई लोग गबन कर जाते हैं, चचा लोग उस पर डंडी मार ले जाते। याद रहे, जहेज में दुनिया का सोना खर्च कर दिया जाए, सामान पे सामान दे दिया जाए बहन बेटी को, विरासत में अगर हक नहीं दिया गया तो कल कयामत में अल्लाह तबारक तआला जरूर पूछेगा। क्योंकि ये हमारा और आपका मामला नहीं है कि हम जैसे चाहे करें। शादी भी एक जरूरत है, वो भी हमारे इस्लाम और हमारे इस्लामी तालीमात की रोशनी होनी चाहिए। और आज तो माहौल ऐसा है कि शादी के मसले में हम मुसलमान मुसलमान नजर नहीं आते। ये बहुत दर्द की बात है, ये बहुत दर्द की बात है कि हम मुसलमान अपने आप को कहते हैं लेकिन शादी के मसले में हम मुसलमान लगते नहीं। नाम तो अब्दुल्ला अब्दुर्रहमान की शादी हो रही, निकाह तो पढ़ाया जाता है, दूल्हे का नाम अब्दुल्ला है और बेटी का नाम, दुल्हन का नाम फातिमा और ज़ैनब और आयशा है, लेकिन वो शादी लगती नहीं कि मुसलमान की शादी हो रही है। ऐसी ऐसी खुराफात, ऐसी ऐसी आदतें, ऐसी ऐसी रसूमात देख करके खून खौलता है। जी तो चाहता है कि ऐसी मजलिसों में निकाह पढ़ाने के लिए ना जाया जाए, ऐसी सी रस्म है। तो एक रस्म जहेज की रस्म है, जो लोगों ने इसको गढ़ लिया है, बना लिया है, इससे हमें और आपको बचने की जरूरत है। सादगी के साथ, आसानी के साथ अपनी शादी करें और अपनी बहन बेटियों की शादी के लिए रिश्ता ढूंढें, और इस नीयत के साथ कि ये भी इस्लाम का एक हुक्म है। जहेज में हम बहुत कुछ दे सकते हैं लेकिन देने से कोई मिलने वाला और फायदा मिलने वाला नहीं है। विरासत दो, जिसको अल्लाह ने दिया विरासत में दो। आज बहनों को हिस्सा नहीं मिला है, हम शहर की बात करें, देहात की बात करें, हमारे अब्बू की प्रॉपर्टी कितनी थी, 20 बीघा, 20 गुंठा जमीन थी, बहनों को हमने हिस्सा नहीं दिया। हमारी बहन कमजोर है, गरीब है,
हम जब चाहे उनको 10,000 दे सकते हैं, लेकिन हम जब देंगे तो हमारा एक एहसान रहेगा। हम क्यों नहीं अपने अब्बू की प्रॉपर्टी में बहनों को क्यों हिस्सा देते, विरासत में हिस्सा दे। अगर एक गुंठा किसी बहन को मिल जाए वो बहन मालदार हो जाए। इस्लाम का ही तो निजाम है, इस्लाम गुर्बत को मिटाने के लिए आया है, सिस्टम ऐसा अल्लाह ने बनाया है। ज़कात का सिस्टम है, सदकातुल खैरात का सिस्टम है, हदिया और गिफ्ट का सिस्टम है, इसी तरीके से ये विरासत का भी सिस्टम है। तो दूसरी रस्म जो बयान की गई वो जहेज का है, और ये सबसे बड़ा फितना है। और आज के माहौल में तो आप क्या कहें, हम क्या सुनाएं कि बाकायदा लोग बिकते हैं, जैसे सोना बिकता है बाजार में, सामान बिकता है, ऐसे आज तो लड़के खरीदे जाते हैं। लड़के का डिमांड, हमको 10,00,000 कैश चाहिए, ये गाड़ी चाहिए। कितने ऐसे निकाह है, कितनी ऐसी शादियां हैं कि जो लड़के के वालदैन ने या लड़के ने मुतालबा किया कि हमको इस क्वालिटी की गाड़ी चाहिए, इस क्वालिटी का सामान चाहिए, वो नहीं मिला तो कितनी शादियां और बारात वापस चले गए। ये खून के आंसू रोने का मकाम है। शादी की रसूमात में से एक चीज ये है, जूता चुराई। जैसे हमने कहा माल के मामले में, खाने पीने के मामले में, लेने और देने के मामले में हम आदाब नहीं कि जो चाहे खाएं, अभी हम वही खाएंगे जो हमारे लिए जायज है, हम वही माल लेंगे जो हमारे लिए जायज है। नाजायज तरीके से जबरन जुल्मन मांग करके लेना, ये कोई अच्छी आदत नहीं है। और ये भीख मांगने की सारी शक्लें हैं, ये भीख मांगने की सारी शक्लें हैं कि एक आदमी मुंह खोल के मांगता है कि अल्लाह के नाम पे दे दो, एक आदमी रस्म और रवाज के नाम पे मांग रहा है। तो जूता चुराई की रस्म है, ये भी गलत है। दूल्हे से जबरन 1,000-2,000 जैसा भी हो तो ले लिया जाता है, दे दिया जाता है, और ये रस्म बनती चली जा रही है। कोई अगर ना दे तो सालिया और मतलब दुल्हन की जो रिलेशन में नाराज हो जाते हैं। अगर आदमी को अल्लाह ने दौलत दी है तो खर्च करे, दे, ये कोई गलत बात नहीं है। लेकिन रस्म के नाम पे जो जुल्मन लिया जाता है, और अगर कोई आदमी ना दे लोग उसको बुरा समझते कि ये तो दुल्हा और ये दामाद बहुत बखील लगता है। इस्लाम ने मिजाज नहीं बनाया है, ये हमने इन चीजों को, इन रस्मों को ला करके हमने शादी ब्याह को इंतहाई मुश्किल बना दिया है, जबकि शादी इतनी मुश्किल चीज नहीं है। राह चलते शादी हो जाती है, सफर में शादी हो जाती है। अल्लाह के नबी ने 11 शादियां की, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 11 शादियां की है, और आपने शादी कैसे की है, कितनी सादगी से क्या खर्च आया है। 2 शादी आपने की, राह चलते हुए आपने शादी की है, कोई मामूली बात नहीं है। राह चलते सफर में आपने शादी की है, जंगे खैबर से आप वापस आए, संसार टीवी का वाकया है, आपने सफिया रजी अल्लाह तआला अन्हा को आजाद किया और फिर उनको अपने अक्द में, अपनी जौजियत में लिया, निकाह किया, सफर में शादी हो गई। और वलीमा क्या किया, सहाबा इकराम से कहा जिसके पास जो खाने के लिए दस्तरखान मिला है, दस्तरखान लगा दिया गया, कहा जिसके पास जो कुछ भी खाने के लिए लाकर यहां पर रख दे। आपने वलीमा कैसे किया, सबसे लिया, कहा जिसके पास खाने के लिए तोशा है ला करके दस्तरखान पर लगा दे, कोई खजूर लाया, कोई पनीर लाया, कोई घी लाया, जिसके पास जो भी चीजें थी ला के रख दिया, सब चीजें एक दस्तरखान पर लगा दी, कहा कि मेरा वलीमा खा लो तुम लोग। यह है शादी, किसकी शादी है, इमामुल अंबिया की शादी है, ये खातिमुन नबीयीन की शादी है, ये मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शादी है। अल्लाह रब्बुल आलमीन जितनी भी मखलूक बनाई है, जितने भी इंसानों को रसूलों को बनाया, प्यारे नबी से बढ़कर और प्यारे नबी से अफजल कोई भी इंसान नहीं है, कोई भी शख्स नहीं, कोई भी मखलूक है ही नहीं प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बढ़कर के। आप उमरा करके वापस आ रहे थे, सन 7 हिजरी में आप उमरा करके वापस आ रहे थे, उमरतुल कबा जिसको कहा जाता है। वापसी में आप अलैहिस्सलाम ने मैमूना रजी अल्लाह तआला अन्हा से शादी की। सोचिए, सफर में है, उमरा करके वापस आ रहे हैं, मदीना जा रहे हैं, और आपने वहां रास्ते में शादी की। शादी क्यों की, 11 शादी आपने क्यों की, बहुत सारी हिकमत है। एक हिकमत यह भी है कि आप अलैहिस्सलाम ने जाहिलियत की सारी बुनियादों को खत्म करके, रस्मों को खत्म करके सादगी से आपने शादी की। राह चलते हुए आपने 2 शादी कर ली,
क्या मिसाल है, क्या नमूना है, क्या नसीहत है कि हमने शादी को इतना मुश्किल बना दिया है। आज बेटे की तालीम मसला है, बेटे की कमाई का मसला है, बेटे के जॉब का मसला है और बहुत सारे मसाइल हैं। शादियां मुश्किल हो रही हैं और ताखीर हो रही हैं और बुराइयां बढ़ती चली जा रही हैं और फिर हमारी बहन बेटियां लौ जिहाद के मसले में और मुख्तलिफ बीमारियों में और मुख्तलिफ बुराइयों में दाखिल हो जाती हैं। बल्कि मैं यूं कहूं कि शादी से पहले मां बन जाती है। ये कितनी ऐब की बात है, कितनी बड़ी बुराई की बात है कि शादी हुई नहीं मां बन गई, शादी को मुश्किल बनाया गया। तो एक रस्म जहेज की रस्म है जिसकी वजह से लोगों की शादियां नहीं हो रही हैं, ताखीर हो रही है। शादी ब्याह के रसूमात में से एक रस्म सोने की अंगूठी पहनाना है। सोने की अंगूठी पहनाना मर्दों के लिए सोना हराम है। हमने कहा कि हम वही खाएंगे जो हलाल है, हम वही लेंगे जो हलाल है, वही पहनेंगे जो हमारे लिए हलाल है। मर्दों के लिए सोने की अंगूठी जायज नहीं है और हमारी शादी होती ही नहीं जब तक कि ससुर साहब या सास साहिबा या फला साहब और साहिबा दुल्हे को सोने की अंगूठी ना पहनाए। होता है कि नहीं होता है? हराम और नाजायज है। पहनाना है तो कोई दूसरी चीज पहनाओ जो हलाल है, हदिया देना तो वो तो जो हलाल है। सोने की अंगूठी किसी मुसलमान के लिए, मर्द के लिए, औरत के लिए नहीं, मर्द के लिए पहनना जायज ही नहीं है। शादी ब्याह की रस्म रवाज में से एक चीज ये है कि महर ना देना है, या महर बहुत कम देना है, या महर बहुत ज्यादा देना है। मुतालबा करना है कि नहीं हम महर 2 लाख ही लेंगे, गलत है। लड़का अपनी हैसियत के इतबार देगा, 50,000 कमा रहा है, 50,000 दे सकता है, उससे कम भी दे सकता है, उससे ज्यादा भी दे सकता है, लेकिन एक मुतय्यन रकम कर दी जाए कि 51 होना चाहिए, 501 होना चाहिए, 1051 होना चाहिए। ये ताक का जो फलसफा है ये जाहिलियत का फलसफा है, इससे कोई बरकत और कोई फायदे की चीज नहीं है। आदमी को जितनी इस्तेआत है, जितनी कुवत है, वो अपनी बिसात के मुताबिक और अपनी ताकत के एतबार से, माली एतबार से महर दे सकता है। कोई जरूरी नहीं कि 551 ही होना चाहिए। वो बच्चे की, दुल्हे की या मर्द की इस्तेआत के मुताबिक है। शादी ब्याह के रस्म रवाज में से एक चीज ये है, हल्दी की रस्म। हल्दी की रस्म, इसमें होता क्या है कि लड़की और लड़के दोनों शादी में अजनबी मर्द, अजनबी औरत है, हंसी मजाक और बेपर्दगी और यानियत, उबटन लगाए, बुकवा लगाए और उसमें ऐसी ऐसी औरतें आकर के मर्द को, मर्द के करीब होती हैं, जिस्म को टच करती है, छूती है। ये सब क्या है? बेपर्दगी है, जाहिलियत की चीज है, इस्लाम ऐसी चीज नहीं है। इसी तरीके से गाना बजाना, गाना बजाना, हमारे घर में शादी है, गाना बज रहा है, ये किसका तरीका है? हिंदू लोग और गैर मुस्लिमों को देखें, उनका कोई भी काम बगैर नाच गाने के नहीं होता है। हिंदू गैर मुस्लिम का कोई भी काम, हिंदू कोई भी काम, चाहे वो इबादत का हो, चाहे लेन देन का मामला हो, या फिर सुबह हो या शाम हो, कोई भी त्यौहार हो, जब तक ये गाना बजाना नाच वगैरह का सिस्टम ना हो, उनका कोई काम पूरा नहीं होता है। और बदकिस्मती ये चीज हमारे मुसलमान भाइयों के अंदर भी आ गई है कि वो जब तक नाचेंगे नहीं, डीजे नहीं बजाएंगे और मुख्तलिफ किस्म की जो म्यूजिक और वाहियात और इश्किया और कभी चीजें हैं, उन चीजों को नहीं अंजाम देंगे, तब तक उनकी शादी नहीं होती है। वो तो कहते हैं कि ये नहीं होगा तो मजा कैसे आए, पता कैसे चले कि शादी हो रही है, तुम्हारे घर मैयत हुई कि शादी हो रही है, मजाक करते हैं। यानी अगर आदमी कोई सादगी के साथ शादी करे, इन चीजों से बच करके शादी करे, तो कहने लगे तुम्हारे घर मैयत हुई है, शादी हो रही है। ये गाना बजाना ये मुसलमानों का तरीका नहीं है, माफ कीजिए, ये काफिरों का तरीका है। काफिर का कोई भी काम, कोई भी इबादत बगैर आवाज के और बगैर नाच गाने के होता ही नहीं। हम तो देखते हैं, आप लोग भी देखते हैं कि कोई भी त्यौहार आ जाए, कोई भी शादी भी आ जाए, तो गैर मुस्लिमों के अंदर ये चीज पाई जाती है। और अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हम सबको इस बात की नसीहत की है, किस बात से? इन गानों से बचा जाए। ये लहुल हदीस है, ये लहुल हदीस है, ये शैतानी काम है जो अल्लाह के जिक्र से, अल्लाह की इबादत से दूर करने वाला है।
जिस दिल के अंदर गाने की मोहब्बत हो, म्यूजिक की मोहब्बत हो, वो कुरान की और अल्लाह के जिक्र से करीब नहीं हो सकता है, वो अल्लाह रब्बुल आलमीन के कुरान को पढ़ नहीं सकता है, समझ नहीं सकता, उसको मजा ही नहीं मिलेगा। तो कुरान पढ़ें, कुरान सुने, ये अच्छी बात है, लेकिन ये क्या गाना बजाए? और आज तो सूरत हाल ये है कि हमारे नौजवान, हमारे मुसलमान भाई जब तक वो गाना नहीं सुनेंगे तब तक उनको नींद नहीं आती। जिक्र अज़कार करना चाहिए, सोने की दुआ पढ़ना चाहिए, लेकिन सो रहे हैं, गाना लगा के सो रहे हैं। तो शादी ब्याह में या किसी मौके पर एक मुसलमान गाने बजाने से दूर रहना चाहिए, उससे बचना चाहिए। रस्म और रवाज की बात हम कर रहे हैं, इसमें से एक चीज ये है बेपर्दगी। वलीमे की बात करें, निकाह की बात करें, शादी ब्याह की बात करें, तुम्हारे यहां बेपर्दगी आम है। याद रहे, जिस घर में शादी हो रही है उस घर के जिम्मेदार की बड़ी जिम्मेदारी है कि आपने बहुत सारे लोगों को दावत दिया, इन्वाइट किया है, उसमें औरतें भी आएंगी, आपकी जिम्मेदारी है। किसी भी किस्म की बदनती नहीं होनी चाहिए। अगर आप पर्दे का इंतजाम नहीं कर पाते तो आपके लिए दावत का इंतजाम करना, दावत देना, यह जायज ही नहीं आपके लिए, क्योंकि आपके घर में औरतें आएंगी, बहन बेटियां आएंगी, उनकी हिफाजत करना, उनकी इज्जत का ख्याल रखना, आप दावत दे रहे हैं, आपकी जिम्मेदारी है। तो बेपर्दगी नहीं होना चाहिए। ये बेपर्दगी आज के हमारे समाज में यह आम हो चुका है, और आज तो दुल्हा दुल्हन को स्टेज पे लाके खड़ा कर दिया जाता है और सारी दुनिया देखती है, वीडियो बनाया जा रहा है, फेसबुक पे डाला जा रहा है, तस्वीर ली जा रही है, दुल्हन किसी और की है, बीवी किसी और की है, सारे दुनिया के लोग उसको देख रहे हैं। ये गैरत है एक आदमी की कि मेरी बीवी की तस्वीर, मेरी बीवी को दुनिया वाले देखें, पड़ोसी के लोग देखें, ये गैरत है। गैरत की बात हम करें, सहाबी रसूल किस कदर पर्दे का एहतमाम कराते थे। सन 5 हिजरी में जंगे खंदक हुई, खंदक खोदने के लिए सहाबा इकराम मेहनत कर रहे थे, दोपहर में लोग खाने के लिए आते थे, एक सहाबी रसूल गए, कहते मैं जब दरवाजे पर जैसे करीब हुआ, देखा तो मेरी बीवी चौखट पे बैठी हुई है, मेरी गैरत बेदार हो गई, मैं तीर को चलाने की कोशिश की, कहा इसको मैं खत्म कर दूंगा, खत्म कर दूंगा, आज मेरी बीवी चौखट पे बैठी हुई है। कहा कुछ भी फैसला जो करना हो बाद में करना, पहले मेरी बात सुन लो, बीवी कहती है मेरी बात सुन लो। माजरा यह है कि तख्त पर, बिस्तर पर एक इंतहाई खतरनाक अजदहा बैठा है, उसके डर से मैं भाग के वहां बाहर बैठे गए, देखा तो उस हकीकत में अजदहा था। बड़ा वाकया है, उस वाकये में जाना नहीं चाहता हूं, बतलाना यह चाहता हूं कि गैरत क्या चीज है। हमारी बहन हो, हमारी बेटी हो, हमारी बीवी हो, वो पर्दे में रहे, ये इस्लाम का बुनियादी हुक्म है। या अय्युहन नबी कुल लिअज़वाजिका वबनातिका वनिसाइल मुमिनीन युदनीना अलैहिन्न मिन जलाबीबिहिन। अल्लाह तबारक व तआला नबी को हुक्म दिया, ये पर्दा ये जरूरत नहीं है, ये इबादत है, ये पर्दा ये जरूरत नहीं है, ये इबादत है, अल्लाह और रसूल का हुक्म है, ये औरत की मजबूरी नहीं है कि औरत को ये जुल्म कर दिया गया, उसको मजबूर कर दिया गया, ये अल्लाह और रसूल का हुक्म है, ये अहकमुल हाकिमीन का फैसला है, ये सातवें आसमान के ऊपर से ये फैसला आया हुआ, कुरान में मौजूद है। अल्लाह ताला कहता है नबी आप कह दीजिए, अपनी बीवियों से कह दीजिए, अपनी बेटियों से कह दीजिए, और मोमिना और मुसलमान खातून से कह दीजिए वो हिजाब का अहतमाम करें, पर्दे का अहतमाम करें। तो बेपर्दगी आज आम हो रही है, हमारी शादी ब्याह में सेफ्टी नहीं है, रियानियत, बेपर्दगी, मर्द और दम का इख्तलाफ, जहां औरतों की मजलिस है वहां पे मर्द लोग जाते जाते रहते, ये गलत है। इससे हमारा बचने की जरूरत है। हमारे घर में शादी है, हमारे घर में बहुत सारी औरतें आई हुई है जिनके चेहरे को कोई देखा नहीं है, लेकिन मजलिस है, खाने की वलीमे का अहतमाम है, शादी ब्याह है, लेकिन दूसरा अजनबी आदमी जाके देखता है और कितनी बुराइयां होती हैं। मुसलमान की शादी है और शादी के घर में ये बुराइयां हो रही है। शादी ब्याह के रस्म रवाज में से एक चीज है मुंह दिखाई, ये भी गलत चीज है। बीवी का चेहरा वही दे सकता है जो उसके महारिम में से, जो उसके महारिम में से, औरत को कौन देख सकता है जो महारिम है, जो उसके करीबी रिश्तेदार है। अजनबी मर्द नहीं देख सकता है, न दुल्हन देख सकती है, न कोई आम आदमी उसको देख सकता है, लेकिन शादी होती है पूरी दुनिया देखती है, इससे बचने की जरूरत है। इसी तरीके से रस्म और रवाज की बात करते हैं, सेहरा बांधना, दूल्हे के ऊपर ऐसा लिबास पहनाया जाता है और वो फूल पत्ती और क्या क्या चीजें रहती हैं, ये सेहरा है क्या? ये हिंदू वाला तरीका है, मुसलमानों का सिस्टम ये नहीं है।
कि वो कुछ खास लिबास से कुछ खास अंदाज से दुल्हे को पहचान लिया जाए। ये सेहरा बांधना ये इस्लामी मिजाज नहीं है। इसी तरीके से शादी ब्याह की रस्म और रवाज में से शादी ना करना किस महीने में? मुहर्रम के महीने में, सफर के महीने में, रमजान के महीने में। कुछ लोग कहते हैं कि मुहर्रम के महीने शादी नहीं होती है, 3, 13 और 21 और फला फला तारीख को रुसत नहीं होती है, शादी नहीं हो सकती है, बदकारी हो सकती है, गुनाह हो सकता है, लेकिन शादी ब्याह नहीं हो सकती है। ये गलत है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रमजान के अंदर भी शादी की है, रमजान के महीने भी आपने शादी की है। माह रमजान का हो, माह रमजान हो या कोई और महीना हो या कोई भी साल हो, कोई भी दिन हो, कोई मनहूस नहीं है, ये सब अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बनाया हुआ है। शादी कभी भी हो सकती है, दिन हो कि रात, रमजान हो, मुहर्रम हो, सफर हो, रजब हो, कोई महीना हो, शादी हो सकती है। इस तरीके से रस्म व रिवाज के अंदर एक चीज ये भी है, सलामी पर उजरत लेना। सलाम करते हैं और पैसा देते हैं और पैसा लेते हैं, ये भी जायज नहीं है। दुल्हा जब घर से निकलता है, बारात जब जाती है, तो 2 रकात दूल्हे को नमाज पढ़वाया जाता है, ये भी गलत है, ये कोई नमाज नहीं। शुक्राने की ये नमाज नहीं। कोई खुशी है, हुक्म है सजदा करो, नमाज नहीं है, सजदा शुक्र है, नमाज नहीं है। 2 रकात नमाज मशरू है, सलफ से और सहाबा से साबित हो। कौन सी नमाज? जब दुल्हा दुल्हन से मुलाकात के लिए अंदर जाता, दरवाजा बंद करता है, जिसको शबे ज़फ़ाफ़ कहते हैं, उस वक्त 2 रकात पढ़ना दुल्हा दुल्हन के लिए, आगे पीछे, मर्द आगे बीवी पीछे, 2 रकात सुन्नत नमाज है, नफिल नमाज है, ये मशरू है। शादी के वक्त, निकाह से पहले, बारात जाने से पहले 2 रकात जो पढ़वाया जाता है वो सही नहीं है, ये बिदात में से है। किसमें से है? ये बिदात और खुराफात में से है। दुल्हा बदर की नमाज नहीं पढ़ा, बेशरम जाकर के मस्जिद 2 रकात खुराफाती नमाज पढ़ने के लिए लोग कंधे में लेके जाते हैं। नमाज फजर वाजिब है, ये जरूरी है, ये फर्ज है, ये नहीं पढ़ेगा, खुराफाती नमाज पढ़ने के लिए जाए, इनसे इससे बचने की जरूरत है। इसी तरीके से निकाह के या शादी ब्याह के रस्म व रवाज में से एक चीज ये है कि जब दुल्हन घर में आती है तो कई इलाकों में मतलब अलग अलग सिस्टम है कि उसकी गोद में बच्चे को देते, घर में दाखिल होने से पहले या दाखिल होने के बाद सबसे पहले क्या करते, उसकी गोद में बच्चे को खिलाने के लिए देते। ये फिक्र पैदा करने के लिए कि अगर ये बच्चे को खिलाएगी तो इसको बच्चा होगा। ये हमारे इलाके में मतलब ये आम रस्म है, बच्चे को खिलाने के लिए दिया जाता है। या इससे जब दरवाजे में दाखिल होती है तो बहनें खड़ी हो जाती हैं, दरवाजा छिकाई लेती, मतलब दाखिल होने के लिए कुछ पैसा मांगती। बहनें क्या करती हैं? भाई से पैसे का मुतालबा करती, ये भी गलत है। अरे एक दुल्हन आ रही है, रो धो के आ रही है, नए घर में दाखिल हो रही है, मेहमान बन करके आई है, क्या उसको सामने खड़े करके उससे पैसे का मुतालबा कर रही? ये तो मेहमान के सामने गुस्ताखी है। अरे हमारा दरवाजा तो मेहमानों के लिए हमेशा खुला रहना चाहिए। पहली मरतबा जिंदगी में आई है और 5 मिनट उसको दरवाजे पे खड़ा किया जाता, पता नहीं यहाँ सिस्टम है कि नहीं, लेकिन यूपी बिहार में वगैरह में कुछ जगहों में देखा गया है, ये रस्म है। दुल्हन को खड़ा कर दिया जाता, बहनें खड़ी हो जाती हैं, पैसे का मुतालबा करती हैं, मेहमानों के लिए दरवाजा हमारा हमेशा खुला रहना चाहिए, तकलीफ नहीं देना चाहिए। इसी तरीके से एक रस्म रवाज जैसे ये भी है, जब निकाह होता है तो खादी साहब इमाम साहब कलमा पढ़वाते हैं, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह अशहदु अन्न मुहम्मदुर रसूल, कलमा पढ़वाते हैं। और कहीं कहीं जगह पे ऐसा भी निकाह होता है कि इतना लंबा चौड़ा जिक्र और ये दुआएं और अस्कार पढ़ाया जाता है कि दुल्हा बेचारा खिजला के रह जाता है, और फिर मौरान लोगों की कालर पकड़ लेता है। ऐसे भी खबरें आती रहती हैं और दुनिया देख रही है कि निकाह पढ़ाया जा रहा है और इतना लंबा चौड़ा कलमा और जिक्र और दुआ पढ़ाया जा रहा है। कलमा क्या पढ़े? कलमा कोई जिक्र है? ये जिक्र की जगह है, ये इजाब और कबूल की जगह है। हमारी काजी ये कहेगा कि फोना की बेटी आपकी तौजियत में दी जा रही है, आपने इतना महार अदा कर रहे हैं, क्या आपको ये रिश्ता कबूल है? बस इतने ही तो है, कलमा पढ़ाया जा रहा है, यानी शुभा की जगह कि मुसलमान है कि मुसलमान है। जब बातचीत चल रही थी, निकाह की बात की जा रही थी, रिश्ता तय किया जा रहा था, तो वहां मुसलमान नहीं, मतलब नहीं आया,
अपनी बेटी का रिश्ता उससे कर दी तो सुबह आज सुबह पैदा हो रहा कि कलमा पढ़ाया जाए। मैंने एक जगह ऐसी बात की तो लोगों ने कहा कलमा पढ़ाया जाता है, ये इकरार है ताकि अगर मुसलमान नहीं तो मुसलमान हो जाए, ताकि वाजे हो जाए कि पक्का मुसलमान है, कलमा पढ़ लिया मुसलमान हो गए। बहुत सारे लोग मुसलमान रहते हैं लेकिन कलमा नहीं जानते। मैं कहा ताज्जुब की बात है कि आप अपनी बहन बेटी की शादी उससे करा रहे हैं, रिश्ता कर रहे हैं और आप बातचीत कर लिए हैं, तब आपको इस्लाम नजर नहीं आया। अब बेटी की रुख्सती होने वाली है, शादी हो रही है, तब यहां इस्लाम नजर आ रहा है कि इसको कलमा पढ़ाकर मुसलमान हो जाए। रस्म और रवाज की हम बात कर रहे हैं, उसमें से एक चीज है न्योता देना। न्योता जानते हैं हम लोग यहाँ पे, न्योता देना, इसको हदिया कह ले, गिफ्ट कह ले। हदिया और गिफ्ट दिया गया तो उससे कुछ लेने की उम्मीद नहीं, हमने दे दिया बस दे दिया, भूल जाए उसको, नेकी करे दरिया में डाल दे उसको, कागज भी लिख ना रखे रहे कहो भोला की शादी थी, हमने उसको 1000 दिया था या पंखा दिया था या भोला दिया था, हमारे घर में बेटी की शादी होगी बेटे की शादी होगी तो भी उतना ला के दे, ये उम्मीद रखते, ये कर्ज है, ये अच्छी चीज नहीं है। हमने दिया तो उससे लेने की उम्मीद नहीं होनी चाहिए, दे दिया दे दिया, वरना हम दे ही ना, बल्कि हम तो ये कहें कि न्योते का सिस्टम ही खत्म कर दिया जाए। जिसको देना है हदिया दे, हदिया दे के मामला खत्म होगा। न्योता जब हम देते हैं और करते हैं तो ये उम्मीद हमारे दिल में रहती है और ये लिखा जाता है, और बाकायदा लोग घर की खवातीन बूढ़िया बूढ़ी बूढ़े इस चीज को रिकॉर्ड करते हैं कि हमने उसकी शादी में ये सामान दिया था, तो बताओ हमारी बेटी की शादी तो उसने क्या दिया था, अगर वो उससे कुछ कम दिया तो गड़बड़ है। ठीक है, इस मरतबा तो धोखा दे दिया, अब अगर दावत देगा तो हम भी हल्के सामान दे करके मामला निपटा ले जाएंगे। ये कुछ रस्म रवाज है और बहुत सारी बातें हैं, क्योंकि वक्त काफी ज्यादा हो रहा है, अगर अगर आप लोग चाहें तो इंशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह आगे भी बढ़ाया जा सकता है। आप लोग की क्या राय है कि बंद कर दिया जाए कुछ और बढ़ा दिया जाए? अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ करते हैं अल्लाह तबारक व तआला हम सबको आप सबको कहने और सुनने से ज्यादा अमल करने की तौफीक अता फरमाए, और सादगी के साथ और आसानी के साथ अपनी बहन बेटियों की शादी करने की हम सबको तौफीक अता फरमाए। अल्लाह ताला हम सबको दुनिया में जिंदा रखे, ईमान और तौहीद पर कायम रखे, और जो हमारा खात्मा होता है ईमान और तौहीद पर हो। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला हमने जो बात कही है और आपने जो सुनी है हम सबको इस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए, और हर किस्म की बिदात खुराफात और रस्म रवाज से हट करके खालिस दीन और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत की रोशनी में अमल करने की हम सबको तौफीक अता फरमाए। आमीन रब्बिल आलमीन। अकुल क़ौली हाज़ा व अस्तग़फिरुल्लाह लि व लकुम लिसाल मुस्लिमीन फ़स्तग़फ़िरूहु इन्नहु गफूरुर रहीम व सल्लल्लाहु अला नबिय्यिना मुहम्मद व अला आलिही व सहबिही अजमईन। अस्सलामु अलैकुम।